हाँ जी जड़ी बूटी हर रसायन संघ में स्वागत है जी जो जानकारी है मित्रों वो जानकारी है जी एक ताकत का योग है चांदी की भसम का योग है जी जिन भाइयों को जरूरत है जी वो बना लें बना के इस्तेमाल करें जी फिर देखें इसका रिजल्ट क्या कहता है पता चलेगा जी हम झूठ बोलते हैं कि सच बोलते हैं ये चांदी ले लें जी आप एक तोला उसको शोरे के तेजाब में काट लें काटने के बाद उसको ज़्यादा पानी में डाल दें एक तोला चांदी है तो उसको कम से कम सात आठ लीटर पानी में डाल दें कटने के बाद उस शोरे के तजाब को और उसमें एक तांबे का प्लेट छोड़ दें बारह घंटे के लिए छोड़ दें चांदी सारी तांबे की प्लेट पे बैठ जाएगी ऊपर से पानी गिरा दें इस चांदी को उठा के पाँच सात मरतबा गर्म पानी से धो लें धो के सुखा लें इस पाउडर को ये शुद्ध हुआ जी चांदी का पाउडर ज्यादा अगड़म बगड़म बातें करने का कोई फायदा नहीं है जी यहाँ चांदी शुद्ध हो जाएगी इस चांदी को उठा लें जी अब आप लें छोटी दूधी जो सुर्ख रंग में रहती है उसको एक पहिया ले लें कुटें उसका नुगदा बनाएं नुगदा बना के उसको किसी कपड़े में डाल के निचोड़ लें थोड़ा पानी आएगा ना मात्र इस पानी के साथ इस चांदी के बरादे को खरल करें खरल करके टिक्की बनाएं सुखाएं इसी नुगदे में रख के जो एक पहिया नुगदा लिया छोटी दूधी का इसके बीच में रख के इसको दो किलो की पुट मारें जी स्वांग शीतल होगा वहाँ से उठा के इसको फिर खरल करें टिक्की को और इसमें फिर बही अमल दोहराएं हजार दानी छोटी दूधी कहते हैं जिसको अपने सुरख रंग वाली इसका फिर राशन काले एक पाया नुगदा लेकर जितना रस आए उतना खरल करके टिक्की बनाए बाकी नुगदे में टिक्की आके दो किलो की पुट मारें ऐसे आठ पुट लगाए जी आप हर दफा दो किलो की पुट देनी है इसको 8 ਪੁੱਟਾਂ ਮੇ ਇਹ ਵਸਮ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆਪ ਨੇ ਇਸ ਕੋ 2 ਪੁੱਟ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜੀ ਵਰਗਤ ਕੇ ਦੁੱਧ ਕੇ ਸਾਥ ਬਰੋਟੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ 2 ਪੁੱਟਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਚਾਂਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ ਇਹ ਤਾਕਤ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ ਜੀ ਜੋ ਇਸ ਕੋ ਜਾਣਤਾ ਹੈ وہی ਜਾਣਤਾ ਹੈ ਜੀ और जो नए बंदे हैं या मन चले हैं या सिर्फ़ रहे हैं उनके लिए ये एक बात सिर्फ ड्रामा होगी जो आयुर्वेद में रमे हैं समझते हैं बात को गहराई को नापते हैं तोलते हैं वो बंदे इसको समझेंगे अपने अनुभव से कि ये क्या नुस्खा है और चांदी का काम होता है जी दिमाग से शुरू है जा कहते हैं जिसको फेजे से शुरू होता है और नस नस में जान भर देता है ये कुगते बाग के लिए दिमागी डिप्रेशन के लिए ज़बरदस्त योग है जी चांदी होती है जी जो चंद्रमा की प्रतीक होती है ये बुद्धि को बल बख्शती है और इससे बहुत ज़बरदस्त लाभ लिया जा सकता था ये छोटा सा योग है जी इसको समझें और ये बहुत बड़े बड़े काम करती है ये चांदी की बसम जिनको जरूरत होए जी इसको बनाएं और बरतें और लाभ उठाएं जी शुक्रिया जी सत श्री अकाल